फ्रेंड्स, कभी कभी ऐसा होता है कि आपका फ़ोन जो है ना, उसका साउंड यानी कि उसकी आवाज़ ऐसे लगता है जैसे कि बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही या मेरे कान बहरे हो रहे हैं, कुछ ऐसे ही आपको भी महसूस होता होगा। तो क्या इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, तो वो आपको ये चेक कर लेना है और आपको ये अप्लाई करना है कि किस तरह क्या करने से क्या वो अपनी साउंड को आप इंक्रीज कर सकते हो, अपने फ़ोन के साउंड को, अपने फ़ोन के आवाज़ को आप कैसे बढ़ा सकते हो। ठीक है, तो क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको ये जो है ना, ये सेटिंग, इसमें जाना है। सेटिंग में जाने के बाद अब इसमें जो आएगा आपका ये साउंड और वाइब्रेशन, ये वाला, ठीक है, इसको क्लिक लेना। इसको क्लिक करने के बाद फिर ये देखना, ये जो तीन आया ना, ये मीडिया, रिंगटोन, अलार्म, ये ज़रूर देख लेना। यह मीडिया का है, कई कई बार ऐसा होता है यहाँ तक आता है, तो इसको यहाँ तक पूरा यहाँ पर कंप्लीट कर लेना है। जैसे ये आ गया ना मीडिया का, ये कंप्लीट। और रिंगटोन का भी आवाज़ आपके फ़ोन जो आ रहा हो, फ़ोन आ रहा हो और उसमें पता नहीं लग रहा यार, आवाज़ तो बिल्कुल नहीं आ रही यार, फ़ोन आ भी गया, तो क्या कर, ये भी देख लेना, ये करके चेक। तो ये फुल होना चाहिए, जैसे अभी आ गए, ठीक है ना। ये मतलब कि पता लग रहा है कि हाँ भाई, ये फ़ोन की घंटी बज रही है। ऐसे ही अब कभी कभी आप रात को सोते समय अलार्म लगा देते हो, पर अलार्म बजता नहीं है, तो वजह क्या हो सकती है, यहाँ की भी वजह हो सकती है। अभी ये देखो, यहाँ पर ये इतना कम कर रखा हो तो कैसे आवाज़ आएगी? आवाज़ तो तभी आएगी ना जब ये पूरा होगा कंप्लीट। अभी ये देखो आ गई ना आवाज़। ऐसे ही अभी ये जो है, ये रिंगटोन आप बदल सकते हो यहाँ से। ये यहाँ की जो रिंगटोन है वो यहाँ से बदल सकते हो, बर्ड्स, मॉर्निंग, नेचर या किसी की भी तरह से आप यहाँ पर रिंगटोन बदल सकते हो। और यहाँ तक कि आप यहाँ से भी ले सकते हो, यानी कि कोई आपका जियो का हो या वोडा का हो, तो वहाँ से भी आप रिंगटोन अप्लाई कर सकते हो, ट्यून मतलब कॉलर ट्यून लगा सकते हो। तो वो अलग बात है, वो उसका अलग प्रोसीजर है, वो कभी और उसके ऊपर वीडियो बनाएंगे, ठीक है। ऐसे ही ये फिर ये क्या करना आपका, अब यहाँ पर देख लेना है कि भाई आपका ये साइलेंट मोड है, कहीं ऑन तो नहीं है। जैसे ये है अभी साइलेंस इनकमिंग कॉल और नोटिफिकेशन, अभी ये यहाँ कर दिया तो ये क्या होगा, ये इनकमिंग कॉल आएगी और कुछ भी आएगा तो तुम्हें पता नहीं लगेगा यार कि फ़ोन चल रहा था फिर भी नहीं आ रही आवाज़, वजह क्या है। तो इसको क्या करना है, ये ऑन जो हो रखा होगा ना, तो इसको कर देना ऑफ, ठीक है। उसके बाद फिर ये साइलेंस मीडिया इन साइलेंस मोड, यानी गेम, म्यूजिक, वीडियो और अदर ऐप्स वगैरह खेल रहे हो, कर रहे हो, वीडियो देख रहे हो, तो ये साइलेंट मोड में तो नहीं है ये वाला, तो इसको भी आप चेक कर लेना। अगर ये हो रहा हो ऐसा है तो इसको कर देना ऑफ, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो है डू नॉट डिस्टर्ब वाली। कई कई बार ऐसा होता है कि आप रात को सोते समय ना ये डू नॉट डिस्टर्ब का वो लगा कर सो जाते हो कि भाई मुझे ना कोई डिस्टर्ब ना करे, कोई कॉल आए तो वो बंद हो या फ़ोन बंद हो और उसमें ऑफ हो रहा हो। तो उसको क्या करना है आपको, ये डू नॉट जो डिस्टर्ब है वो यहाँ पर ऑन हो जाता है, जैसे कि ऑन हो रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, जो डीएनएस है उसको कर देना ऑफ। कई कई बार ऐसा ना कि ऑन करके आप सो जाते हो और फिर वो उसी में ऑन में ही रहता है हमेशा, यानी कि जब तक कि आप इसको ऑफ नहीं करोगे तब तक ऑन में ही रहेगा वो। तो आपका चाहे कॉल आ रही हो या कुछ भी हो, वो फिर आपका ऑफ ही रहेगा और आपको पता नहीं लगेगा। तो सबसे पहले ये है कि इसको कर देना ऑफ, ठीक है। अब इसमें फिर क्या करना है आपका, अब ये जो ये फिर इसमें खाली ये करना है। अब इसमें जो आ रहा है ना ये साउंड इफ़ेक्ट्स, इसमें जाना है। इसमें जाने के बाद वो यहाँ से शुरू होगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हो कि इतने सारे सिस्टम है इसके अंदर, लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पर जो यहाँ इसके आएगा वॉल्यूम का एडजस्टमेंट आएगा, उसको है ना आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। यहाँ जो आएगा वॉल्यूम एडजस्टमेंट का, ये जो है ना ये लिखा हुआ ये आ रहा है वॉल्यूम एडजस्टमेंट, तो इसको क्लिक कर लेना। इसके फिर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर ये देख लेना कि ये जो आपका वॉल्यूम एडजस्टमेंट का वो है कि वो यहाँ पर ऑन है या ऑफ़ है, ठीक है। जो ये नीला नीला ये ऑफ़ नहीं होना चाहिए, ऑन होना चाहिए, यहाँ पर ये देख लेना ज़रूरी है आपको। उसके बाद फिर क्या करना है आपको, अब यहाँ पर जो है ना देखने वाली बात ये है कि यहाँ जो लिखा हुआ है कि भाई 30 साल से ऊपर के हो या 30 से 60 साल के ऊपर के हो या फिर 60 साल से ऊपर के हो, तो ये
ये आपको देख लेना है अपने हिसाब से, उम्र के हिसाब से काम है करता है ये, कि भाई 30 साल से ऊपर वाले को तो, नीचे वालों को तो सब कुछ सुनाई देता है, अच्छी तरह सुनाई देता है। अगर 30 से 60 साल के हो तो 30 से 60 साल वाले को फिर ये करना है, और 30 से 60 साल के ऊपर हो तो उनको कम सुनाई देता है, तो वो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। फिर आवाज़ बिल्कुल क्लियर आएगी और धमाकेदार आवाज़ आएगी इसमें, यहाँ पर करने के से। यहाँ से करने के बाद आपकी जो स्पीकर है वो साउंड है काफ़ी अच्छा हो जाएगा फिर यहाँ पर, क्योंकि 60 साल से ऊपर वालों को कम सुनाई देता है, इसलिए यहाँ पर करने पर आपकी साउंड का जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज़ हो जाएगा यहाँ पर। इसके बाद फिर ये जो नीचे लिखा हुआ ना, ये क्या नाम, ये ऑल कस्टम प्रीसेट, तो आप इसको भी एक बार दे सकते हो। वो यहाँ पर इसको क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर ये जो देखो, यहाँ पर ये करने से ये होगा कि आपका जो भी आइटम है ये देखो सारे वो यहाँ पर अप्लाई हो जाएंगे। उसके करने से आपको एक ऐड कस्टम प्रीसेट करने से इसमें क्या होगा कि आपके जो ये स्पीकर है वो उसमें कोई कुछ गड़बड़ हो रही हो या फिर आवाज़ नहीं आ रही हो, तो यहाँ से कर लेना स्टार्ट, ठीक है। यहाँ से जो लिखा हुआ है ये स्टार्ट, इसको करने से आपको क्या होगा कि आपके वॉल्यूम तेज़ हो जाएगा। सबसे बड़ी बात तो ये, ऊपर से अगर स्पीकर में कुछ प्रॉब्लम हो रही होगी, यानी कि इंटरनल तो या आउटर जो वो सब ना ठीक हो जाएगी यहाँ से करने से। और ये जो लिखा हुआ ना ये कि भाई 3 मिनट तक ये प्रोसेस चलेगा, तो 3 मिनट तक के प्रोसेस में आपका सारा काम कंप्लीट हो जाएगा, स्पीकर बिल्कुल टनाटन बन जाएगा आपका, और आपका ना फिर वॉल्यूम हाई फाई बन जाएगा, बिल्कुल बैंड बाजे हुआ डीजे माफिक। अगर ये अब इसके बाद तो ये हो गया काम कंप्लीट। अगर कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो उसमें कमेंट में करके बताना। अगर आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। थैंक यू।